हे गाइस गुड मॉर्निंग वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज हूँ 25 डिसेम्बर। तो आपण समस्त को क्रिसमस बहुत बहुत बढ़िया शुभेच्छा। तो आपण भाबुथिबे कौन 25 तारीख गला डिसेम्बर 25 जाए जनवरी 1 मतलब नुआ वर्ष जाए तापर जाए मोर माने मो वीडियो आसुची आपण पाखु। तो नाई सेमती किसी कथा नहीं। तो कथा या कि आज हूँ 25 तारीख। तो आज आम जाऊँ शिरडी। तो शिरडी एबे 7-8 दिन जाऊँ। तो सबूर ब्लॉग करी लास्ट को एडिट करी यूट्यूब रे पकेबी। तो टे टाइम लगे किंतु शिरडी ट्रिप पुणी आउ थे आम स्टार्ट होची। लास्ट थरक जो शिरडी ट्रिप होता है हिंदी रे मु ब्लॉग करी किंतु एथरक आपण मानकर बहुत कमेंट आसीथिला बोली आउ थे पुणी करुची किंतु ओडिया रे ब्लॉग करुची। तो बहुत मजा आसीबो आपण मानकु। तो आमे फाइनल पैकिंग किसी करार अच्छी से फाइनल पैकिंग किसी करवा। 6:15 भी बाजीगला माने सकाल सकाल 6:15 बाजीगला। आउ ता सहित फाइनल पैकिंग किसी अच्छी करवा सहित मु भी रेडी हो स्टार्ट करवा आमर शिरडी ट्रिप। तो गाइस चलते रेडी हो। तो गाइस आमे एठी रेडी हो सारी मुझे रेडी हो सारे। तो खाली जैकेटा गले भी जीवी आउ किसी पैकिंग करार अच्छी। तो चलता प्रथम पैकिंग किसी लास्ट पैकिंग किसी सारदे बाहर। आज 25 तारीख तो मोर भी बर्थडे ता सहित सिलूर भी बर्थडे। तो सिलू पे गोटे गिफ्ट आनी गोटे बैग आनी। तो चलते ताको विश करवा तार गिफ्टा देदेवा तापर बाहर। हैप्पी बर्थडे सिलू भाई। हैप्पी बर्थडे भाई। चल बाहरली तुम तुम गिफ्ट दर बर्थडे गिफ्ट द तो मम्मी मम्मी करे मु कौन भूल बता कली। बाय बाय एंड मेरी क्रिसमस। हाँ एंड मेरी क्रिसमस मेरी क्रिसमस। आओ हो गया ना। तो भाई मैंने आम अच्छे कटक स्टेशन में पहुँच जाइए। 7:20 7:50 आम ट्रेन अच्छी। तो मो नानी पीसा हरिका सब आ मोर भाई भौणी दुटा छोट छोट आस चलते सहित देखा। तो चल तो भाई मैंने आमर गाड़ी अनाउंसमेंट हो गला। आउ 2 मिनट भीतर गाड़ी आसी पहुँच जीव। तो चलते ट्रेन में आगे आसु ट्रेन में बस सारा पर आप देखा। तो गाइस आम एठी ट्रेन में चढ़ी साइलु। आउ ट्रेन ए स्टेशन में अच्छे 5 मिनट रही। तो चलतु देखा
ଭିତରକୁ ଯିବା ସବୁ ଜିନିଷପତ୍ର ସେଟ୍ ସାଟ୍ କରିବା ଆଉ ଟ୍ରେନ୍ ଛାଡ଼ିବା ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାଣି ତ ଚାଲନ୍ତୁ ଯିବା। तो भाई मैंने आम ये जर्नी को स्टार्ट हो गलानी आमर आसिक आम पहुँच गलुनी ढेंकानाल स्टेशन रे। तो आमर ट्रेन बर्तमान पाखापाखि 25 मिनिट लेट रे चलची। तो ढेंकानाल स्टेशन ये 3 मिनिट हल्ट अच्छी। तो 3 मिनिट हल्ट पर जावा कौन ब्रेकफास्ट करवा देन पुणी स्टार्ट करवा आमर जर्नी। तो गाइस आम ये आसी पहुँच जाइए संबलपुर जंक्शन रे। तो संबलपुर जंक्शन में 10 मिनिट लेट रे आसी पहुँची। तो गाड़ी आमर आपर इंजिन चेंज हम तो 20 मिनिट गैप अच्छी आमर ये माने हल्ट अच्छी ये देखा कौन 20 मिनिट ये पुणी बाहर एठू। तो मो संगे मो पीसा भी जाऊँगी आसलु टे बाहर को स्टेशन रे कौन बुलाबुली करी कौन किनाकिनी करने किसी ना बर्तमान। तो जाऊँ पुणी कोच पाखु चल बर्तमान आम गाड़ी संबलपुर स्टेशन रो डिपार्ट कर परफेक्टली 20 मिनिट ही रहा है पूरा पूरा 12:50 देखा जाऊन 12:50 ही डिपार्ट कला। आम ये पहुँच सारी बिलासपुर जंक्शन में आपन को बतईदा चाहूँगी कि बिलासपुर रे पहुँचार टाइम हूँ 5टा बेले कि राति 7टा बेले आसिक ये पहुँचला माने 2 घंटा लेट रे चलती आम ट्रेन ये। सहित आज मोर जन्मदिन भी जानते तो बिलासपुर स्टेशन में मोर जो नानी आ पीसा हरिका सब केक फेक मगई तो कौन हम आधे माने केक फेक कौन काटार अच्छी सेलिब्रेशन करार अच्छी। तो चलते ये तो 15 मिनट हल्ट अच्छी बिलासपुर स्टेशन ये गला केक फेक काटा मजा लगे। गुड मॉर्निंग ये हूँ आम आदि मोर सान भाई आ खुशी ए खुशी खुशी आइकर हाय।
तो भाई मैंने आमर ट्रेन आसी एवं पहुंच जाइए रायपुर स्टेशन में आउ बोधे दूसरी रायपुर स्टेशन में आमर पहुंचा टाइम थिला 6:40 किंतु वर्तमान आसिक होगला 9टा 9:30 होगला माने 3 घंटा लेट चलती आम ट्रेन। तो आज तो आउ किसी स्टेशन आसार ना पुणी राति भी होगला तो डिनर करवा डिनर करके शोई पड़ा। तो आज ब्लॉग केमती लगे आप कहे आज ब्लॉग को यही रखुची काली सका पुणी आहरी जर्नी अच्छी मनमार पर्यंत तो से पर्यंत काली माने कह गले काली आउ थे ब्लॉग कंटिन्यू करी। तो आज ब्लॉग आपको केमती लगे मतलब जमी कहे कमेंट सेक्शन में पुणी आउ थे शिरडी ट्रिप हो तो मजा तो लगी जहाँ भी मजा तो लगे जहाँ भी। तो आज ब्लॉग को यही रखुची देखा एपिसोड 2 रे।